हाय फ्रेंड्स, कैसे हो? माय नेम इज़ दास और आप सब देख रहे हैं ड्राइंग वे चैनल। और आज की अनबॉक्सिंग की एक फ्रेश और न्यू एपिसोड पे मैं आ गया हूँ। और आपके लिए मैं कैनवास, जो कि काफ़ी बढ़िया प्रीमियम क्वालिटी का कैनवास है, और उसे हम आपको दिखाने वाला है। तो ये अमेजोन से आया है, और देख सकते हो ये मेरे पास 4 पीसेस में अवेलेबल है। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छी तरह से पैक हुआ है। इस कैनवास को पैक करके भेजा है अमेजोन पे। अमेजोन से मैं सारे प्रोडक्ट खरीदता हूँ, क्योंकि बाज़ार में सब चीज़ें अवेलेबल नहीं होते हैं। तो मैंने इस कैनवास को ख़रीदा है। और और जो कैनवास की जो क्वालिटी है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी आपको मिलता है। देख सकते हो यहाँ पे दो दो करके चार पैक किया गया है एक साथ। तो देख सकते हो। तो अगर इस कैनवास की प्राइस की बात करें तो एक कैनवास की प्राइस 100 रुपीज़, तो टोटल कैनवास की रुपीज़ 400 रुपीज़ लगा मुझे। कैनवास है, और मैं बहुत जल्दी आप सबके लिए एक कैनवास से ऑयल पेंटिंग करने वाला हूँ, तो देखना। और एक्रेलिक कलर की भी पेंटिंग करेंगे। तो पहले आपको ऑयल पेंटिंग दिखाएंगे, और कैनवास पे ऑयल पेंटिंग किस तरह से किया जाता है, फुल ट्यूटोरियल वीडियो आप सबके लिए डालेंगे कैनवास के ऊपर ऑयल पेंटिंग। तो चलिए देखिए कैनवास किस तरह की कैनवास है ये। तो ये एकदम एसिड फ्री, और जो कि कॉटन, एकदम कॉटन से जो इसकी कॉटन, फुल कॉटन है। तो देख सकते हो काफ़ी अच्छा है, और काफ़ी अच्छी तरह से इसकी जो ड्राइंग करने के एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होता है। तो काफ़ी बढ़िया लगा मुझे इस कैनवस को। तो मैंने आप सबके लिए दिखाने के लिए मैंने वीडियो भी बनाया, क्योंकि मैं कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ उससे पहले कुछ नया प्रोडक्ट होता है तो उसका मैं पहले यूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद आप सबके लिए भी थोड़ा सा वीडियो बना के दिखा देता हूँ। कुछ खरीदता हूँ तो भी बना देता हूँ, क्योंकि कुछ भी नया होगा तो मेरे लिए नया होगा, तो आप सबके लिए भी नया होगा। तो आप सबको भी उसके बारे में जानना चाहिए। तो देख सकते हैं कितना मोटा एरियाज है। तो आर्ट पेपर में करोगे तो उतना बढ़िया नहीं होता है। तो कैनवास, इस तरह की कैनवासेस से काफ़ी बढ़िया आपको ड्राइंग की रिज़ल्ट मिलता है। तो आई होप ये वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना। नेक्स्ट वीडियो आपको इसके ऊपर वॉल पेंटिंग ट्यूटोरियल डालेंगे, जो कि संडे को आएगा। तो हर संडे में एक ट्यूटोरियल डालता हूँ, जैसे कि आप सबको पता ही है। तो एक इस तरह की कैनवासेस से में 4 ट्यूटोरियल बनाएंगे, 4 संडे आपको मिलेगा बैक टू बैक। तो आज की इस वीडियो पे अगर कुछ भी आपको पूछना है तो कमेंट बॉक्स से पूछ सकते हैं, और अपने चैनल को लाइक करना, और पूरी तरह से सारे आर्ट फ्रेंड को शेयर कर देना, और जिसकी ज़रूरत है उसे मिल जाएगा। तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करना, और चैनल को ज़रूर लाइक करना। बाय।